हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट करने वाले हैं, सर्कुलर रेस फॉर कैट एंड एसएससी सीजीएल। तो ये डाउट काफ़ी बच्चों का रहता है, बहुत बार बच्चे मुझे डाउट भेज चुके हैं। तो पहले इसकी हम कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी कर लेते हैं। मैं आपको पार्ट 1 दे रहा हूँ, पार्ट 2 कुछ दिनों के बाद दूंगा। तो एक टाइप है हमारे पास, मान लीजिए रेस P से स्टार्ट हुई, ठीक है, और ये दो रनर है, थोड़ा सा हैवी रनर है, थोड़ा सा पतला रनर है। इसकी स्पीड स्लो है, इसकी स्पीड फास्ट है। दे स्टार्टेड फ्रॉम द सेम पॉइंट इन ए सर्कुलर रेस। नेचुरल सी बात है, वो फास्टर रनर है तो थोड़ा सा आगे निकल जाएगा, और वो फास्टर तो है ही, और स्लोअर रनर को कहीं ना कहीं आके कैच करेगा। अब ध्यान से देखिएगा, स्लोअर रनर जो है हमारा सिर्फ P से Q तक भाग पाया, और फास्टर रनर P से Q तक तो भागा ही भागा, और पूरा एक राउंड एक्स्ट्रा, यहां से यहां तक एक्स्ट्रा। तो नोट करने वाली बात है, यू कैन नोट इट डाउन इन योर नोटबुक। इन ए सर्कुलर रेस व्हेन टू contestants are moving in the same direction or are running in the same direction, faster runner crosses the slower runner for the first time, then their difference of round will be 1. हिंदी में बोलूं, एक सर्कुलर रेस है, फास्टर रनर जो थोड़ा तेज भाग रहा है वो स्लोअर रनर को जब पहली बार क्रॉस करेगा तो उनके द्वारा जो भागा गया डिस्टेंस है उसके बीच में जो डिफरेंस है वो एक राउंड का डिफरेंस ही होगा। इस छोटे से कॉन्सेप्ट से हम इतने अच्छे अच्छे सवाल माइंड में भी कर सकते हैं। चलिए इस सवाल पे आते हैं। A and B run a 5 किलोमीटर रेस ऑन ए रेस कोर्स ऑफ 400 मीटर। 400 मीटर का तो एक राउंड है, और पूरी रेस अगर जीतनी है तो वो कितने किलोमीटर की है? 5 किलोमीटर की है। रेशियो ऑफ देयर स्पीड्स इज 5:4। A और B की स्पीड्स का रेशियो क्या है? 5:4। How many times A crosses B in this race? तो A B को इस रेस में कितनी बार क्रॉस करेगा? अब मेरे उस फंडे पे आइए। एक सर्कुलर रेस में फास्टर रनर स्लोअर रनर को पहली बार कब क्रॉस करता है? जब उनके बीच में डिफरेंस ऑफ राउंड 1 होता है। इस रेशियो को ध्यान से देखिए, 5:4। अगर ये 5 चक्कर लगाता है तो ये 4 चक्कर लगाता है। ये 5 किलोमीटर भागता है तो ये 4 किलोमीटर भागता है। ये 5 कदम भागता है, ये 4 कदम भागता है। ये 5 चक्कर लगाता है तो ये 4 चक्कर लगाता है। डिफरेंस ऑफ राउंड 1 हो गया। अगर किसी रेशियो में डिफरेंस ऑफ राउंड 1 नहीं है तो बना लीजिए, हो जाएगा आपका सवाल। अब यहां से क्या पता लगा? वो 5 राउंड भागता है तो वो 4 राउंड भागता है, मतलब 5 राउंड में इस क्वेश्चन में A ने B को एक बार क्रॉस किया। और एक राउंड कितने मीटर का? ध्यान से देखिए, 400 मीटर का। तो 5 × 400 2000 मीटर या 2 किलोमीटर। 2 किलोमीटर में 1 टाइम क्रॉसिंग करता है। तो 4 किलोमीटर में कितनी बार करेगा? 2 बार। और 5 किलोमीटर में कितनी बार करेगा? 2.5 टाइम्स। देखिए, ये सवाल एक बार एसएससी में आया तो ऑप्शंस थी 2, 3, 4, 5। तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए? 2 टाइम्स। कुछ बुक्स में ना आंसर 3 टाइम्स दिया हुआ है, जो कि बिल्कुल ही गलत है। हाँ, कुछ बुक्स में सवाल दिया हुआ है, ऑप्शन है 2.5 टाइम्स, 3.5 टाइम्स, 4.5 टाइम्स, 5.5 टाइम्स। तब हम आंसर क्या लगा के आएंगे? 2.5 टाइम्स। लेकिन प्रैक्टिकली इसका आंसर क्या होना चाहिए? 2 टाइम्स, क्योंकि पूरी क्रॉसिंग क्या है? 2 टाइम्स है। 2.5 का मतलब क्या है कि 2 बार तो पूरा क्रॉस कर चुका है और एक बार आधा राउंड आगे खड़ा है। तो ये वाला सवाल आपको जरूर समझ आ गया होगा। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं। पहले वीडियो को पॉज करके खुद कीजिए कोशिश, ये भी कैट में आया हुआ है, नहीं तो मैं आपको करा रहा हूं। इन ए 2 किलोमीटर रेस ऑन ए कोर्स ऑफ 1/4 ऑफ ए किलोमीटर राउंड। एक चक्कर 1/4 किलोमीटर का, तो 1 किलोमीटर में कितने चक्कर हुए? 4। और 2 किलोमीटर में कितने चक्कर हुए? 8। समझ गए? 2 किलोमीटर में कितने चक्कर हुए? 8 चक्कर हुए। अब A overlaps B in the middle of the 6th round। A B को मिडल ऑफ द 6th राउंड में ओवरलैप कर रहा है। मिडल ऑफ द 6th राउंड का मतलब A ने 5 चक्कर तो पूरे कर लिए हैं और आधा और, मतलब A ने अगर 5.5 चक्कर लगाए हैं, और वो कॉन्सेप्ट याद करिए जो अभी सिखाया, पहली बार जब क्रॉस करता तो कितना चक्कर फालतू होता है? 1 चक्कर ना। तो B ने कितने चक्कर लगाए हैं? 4.5। तो कहने का मतलब इनकी स्पीड का रेशियो 5.5:4। मजा नहीं आया? 5.5 रेशियो 4.5, तो 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या होगा?
11:9। अब यहाँ पे आते हैं, 11 किलोमीटर की रेस होती तो A 11 किलोमीटर भागता और B कितना भागता, 9 किलोमीटर, है ना। तो 11 किलोमीटर की रेस में A B को कितने से हराता, 2 किलोमीटर से। लेकिन रेस क्या 11 किलोमीटर की है, नहीं ना, एक्चुअल रेस तो कितने किलोमीटर की है, 2 किलोमीटर की। एक्चुअल रेस इज 2 किलोमीटर। व्हाट इज मल्टीप्लायर, मैंने पहले भी कई वीडियोस में मल्टीप्लायर का फंडा समझाया हुआ है। 2 किलोमीटर बाद वाली वैल्यू है, इनिशियल वैल्यू 11 है, मल्टीप्लायर इज 2/11। कुछ बुक्स में यूं दिया होगा 11 यूनिट की वैल्यू 2 किलोमीटर है, तो 1 यूनिट की वैल्यू 2/11 किलोमीटर है। अब कितने किलोमीटर से आया, 2 किलोमीटर, यहां से 2 यूनिट से आया, आप यूं कह लीजिए। तो 1 यूनिट की वैल्यू क्या है, 2/11, 2 × 2/11, तो कितना हो जाएगा, 4/11 किलोमीटर। तो इस सवाल का जवाब है 4/11 किलोमीटर। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो मेरे चैनल का नाम है कमल हितेश बजाज एप्टीट्यूड, और आप अपने डाउट्स भी मुझे भेज सकते हैं। मेरा नंबर है 9813646268। हमारा एक पेज है मैथ्स बाय कमल बजाज फेसबुक पेज, उसे भी आप लाइक कर सकते हैं। उसमें मैं डेली अच्छे अच्छे क्वेश्चन डालता हूँ, प्राइजेस के लिए आप प्राइज भी जीत सकते हैं उन क्वेश्चंस का सबसे पहले आंसर करके। थैंक यू वेरी मच, थैंक्स अ लॉट, टेक केयर।